إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا حضرات ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ البقرہ کی ایک آیت میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ یؤتی الحکمت من یشاء وہ جسے چاہتا ہے حکمت عطا کرتا ہے حکمت سے نوازتا ہے ومن یؤت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا اور جس کسی کو حکمت دے دی گئی تو اس کو خیر کثیر دے دیا گیا آیت کے ترجمے سے آپ نے ملاحظہ کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں حکمت و دانائی کو ایک عظیم نعمت قرار دیا ہے کہ آدمی کے پاس ایسی حکمت ہو جو اس کے اندر دور اندیشی پیدا کر سکے فراست پیدا کر سکے بصیرت پیدا کر سکے ایسی حکمت جسے مل گئی تو یہ حکمت عظیم نعمت ہے پھر اللہ نے کہا کہ جسے اللہ نے حکمت دے دی ہو سمجھو کہ اللہ نے اسے خیر کثیر دے دیا ہے خیر کثیر سے زندگی میں نواز دیا ہے کیوں خیر کثیر مل گیا اس شخص کو جس کے پاس کہ حکمت ہے اس لیے کہ اللہ کی دیوی اس حکمت کی وجہ سے وہ خود کو زندگی میں نقصان سے بچاتا ہے دوسروں کو بھی بچاتا ہے اس حکمت کی وجہ سے زندگی میں خود کا بھی بھلا کرتا ہے دوسروں کا بھی بھلا کرتا ہے اس حکمت کی وجہ سے ہمیشہ زندگی میں صحیح فیصلے کرتا ہے صحیح ڈیسیشن لیتا ہے اور اسی حکمت کی وجہ سے زندگی میں ہمیشہ وہ صحیح فیصلوں کے بعد صحیح قدم بھی اٹھاتا ہے صحیح اقدام کرتا ہے اور چونکہ اس کے پاس حکمت ہے دانائی ہے سمجھ بوجھ ہے اس لیے اس کی زندگی میں کبھی کوئی مسئلہ بڑا مسئلہ نہیں بنتا بڑی الجھن کی شکل اختیار نہیں کرتا اسی لیے اللہ نے کہا کہ وَمَن يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا جس کو اللہ حکمت دے دے سمجھداری دے دے دانشمندی دے دے بصیرت عطا کر دے فراست عطا کر دے تو سمجھو کہ اللہ رب العالمین نے اس بندے کو خیر کثیر سے نواز دیا ہے اور اس بندے کو خیر کثیر کا انعام عطا کر دیا ہے حضرات حکمت کا اعلیٰ سے اعلیٰ مظہر حکمت کا اعلیٰ سے اعلیٰ نمونہ اگر کوئی ہے تاریخ میں تو وہ نبی امی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ اور آپ کی سیرت میں حکمت کے جو مظاہر ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں دنیا میں کسی اور شخصیت کے زندگی میں حکمت کے اتنے مظاہر اور ایسے مظاہر دیکھنے کو نہیں ملتے اور سچ کہیں تو تاریخ انسانی کے سب سے عظیم دانا اور حکیم انسان اگر کوئی ہیں تو وہ نبی امی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں سیرت کا یہ پہلو بڑی اہمیت کا حامل ہے کہ پیارے نبی کے سامنے زندگی میں جب بھی مسائل کھڑے ہوتے مشکلات پیدا ہوتی امتحانات آتے فتنے آتے چیلنجز آتے اختلافات کا ماحول بنتا کس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم
अपनी हिकमत और दानाई से इन मसाइल को हल करते थे, अपनी हिकमत और दानाई से इन मुश्किलात से खुद को निकालते थे, और किस तरह अपनी हिकमत और दानाई से मुसलमानों को फितनों के चुंगल में गिरफ्तार होने से बचाते थे, और किस तरह हिकमत और दानाई से इख्तलाफात जब पैदा होते तो इख्तलाफात को हल करते थे। ये सीरत नबवी से सीखने का बहुत बड़ा पहलू है। प्यारे नबी की हिकमत थी, जब भी कोई बात होती थी, जब भी कोई मसला पैदा होता था, मसले को आप कभी बड़ा होने नहीं देते थे। मसला जब छोटी शक्ल में होता, छोटी सूरत में होता, उसी वक्त छोटी शक्ल में मसले को ख़त्म कर देते, मसले को इतना तूल ना देते कि मसला बड़ा हो जाए और फिर उसे हल करें। कभी भी बात शुरू होती, आप बात को फौरन बढ़ने नहीं देते थे, आप बात को फौरन काट दिया करते थे। सोचिए, आपके साथ हमेशा मुनाफिकीन रहे, मुनाफिकीन रह रह कर साजिशें करते थे, मंसूबा बंदियां करते थे, शरारतें करते थे, फितने डालने की कोशिश करते थे, अंसार और मुहाजिरीन को लड़ाने की कोशिश करते थे, खुद अंसार में औस और खजरज के दरमियान फूट डालने की कोशिश करते थे। बड़ी साजिशें थी मदनी जिंदगी में, लेकिन हर बार हर कोशिश में इन मुनाफिकीन को नाकाम होना पड़ता, नामुराद होना पड़ता, इसलिए कि प्यारे नबी अपनी हिकमत व दानाई से, अपनी मिसाली क़ियादत से, अपनी दूरअंदेशी और बसीरत से, अपनी समझदारी से फौरन हालात का तदारुक करते थे, और वक्त पर जो डिसीजन लेना है, किसे क्या कहना है, किसे कहाँ दबाना है, प्यारे नबी सही डिसीजन लेकर फितने को उसकी गोद में ख़त्म कर देते, बात को कभी बढ़ने नहीं देते। इसीलिए मुनाफिकीन, यहूद, मुशरिकीन जितनी साजिशें करते, हिकमत नबवी के मुकाबले में आकर इनकी साजिशें ना मुराद हो जाती, नाकाम हो जाती। सीरत नबवी का मुताला अगर इस हैसियत से करेंगे, बेशुमार वाकियात हैं। प्यारे नबी के सामने बड़े बड़े बड़ी बड़ी उलझने आई, बड़े बड़े मसाइल आए, लेकिन प्यारे नबी ने देखिए अपनी हिकमत और दानाई से कैसे चुटकियों में मसाइल को हल किया। ग़ज़वा हुनैन हुआ, ग़ज़वा हुनैन का माल गनीमत आया, प्यारे नबी ने यह माल गनीमत कुरैश को दिया, कबाइल अरब को दिया, और अंसार को नहीं दिया। प्यारे नबी ने काफी माल गनीमत था, अरब के कई कबाइल को दिया आपने, कुरैश को दिया, अंसार को कुछ नहीं दिया। अंसार पूरे के पूरे नाराज हो गए, सारे के सारे अंसार नाराज हो गए, चेमी गोइयां होने लगी कि प्यारे नबी ने अपनों को दे दिया, कुरैश, प्यारे नबी कुरैशी थे, अपनों को दे दिया और हम अंसारियों को महरूम कर दिया। चेमी गोया होने लगी, सहाबी रसूल साद बिन उबादा रजी अल्लाह अन दौड़े दौड़े, वो भी अंसारी थे, दौड़े दौड़े प्यारे नबी की खिदमत में चले आए और सारी खबरें बताई कि अल्लाह के नबी, आपने जो कुरैश को दिया है, अरब के कबाइल को दिया है, अंसार को जो महरूम किया है, बड़ी तबसरे हो रहे हैं, चेमी गोया हो रही हैं और अंसार पूरे नाराज हो चुके हैं। देखिए, अंसार एक दो अफराद की बात नहीं, मदीने के अंसारी सहाबा वक्ती तौर पे पूरे के पूरे नाराज हो गए, चेमी गोइयां हो रही हैं, तबसरे हो रहे। मेरे नबी ने कहा, साद अंसार को जमा करो, फौरन फौरन जमा करो। हजरत साद बिन उबादा रजी अल्लाह जो अंसारी सरदार थे, उन्होंने अंसार को एक जगह जमा किया, इकट्ठा किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले गए, मजलिस में सिवाय अंसार के कोई ना था। अल्लाह रब्बुल आलमीन की हमदो सना बयान की, हमदो सना करने के बाद कहा, ऐ अंसार के लोगों, मुझे मालूम हुआ है मैंने जो हुनैन के माल गनीमत को कुरैश में और कबाइल अरब में जो तकसीम किया है और तुम्हें नहीं दिया है, तुम्हें महरूम किया है, तुम्हें तकलीफ पहुंची है। ऐ अंसार के लोगों, बताओ क्या बात ऐसी नहीं है, तुम गुमराह थे, अल्लाह ने मेरे जरिए से तुम्हें हिदायत दी, तुम गरीब थे, अल्लाह ने मेरे जरिए से तुम्हें मालदार किया, वो जो जिहाद हुआ, माल गनीमत आया, मालदारी आई, तुम गरीब थे, अल्लाह ने मेरे जरिए से तुम्हें मालदार किया। और बताओ अंसार के लोगों, तुम एक दूसरे के जानी दुश्मन थे, औस के लोग खजरज के दुश्मन, खजरज के लोग औस के दुश्मन, अल्लाह ने मुझे भेजकर मेरे जरिए से तुम्हारे दिलों में उल्फत पैदा की। अंसार के लोगों सुनो, आज मैंने उनको दिया है, उन लोगों को दिया है,
जिन लोगों की खातिरदारी मुझे मकसूद थी, जो ज़ईफुल ईमान मुझे लगे, मुझे लगा कि अगर इनको मैं दूंगा नवाजूंगा तो ये इस्लाम पे कायम रहेंगे, और इनको देने से इनके और सारे लोग जो इस्लाम में नहीं आए हैं वो इस्लाम में भी आएंगे, इसलिए मैंने दिया है। और तुम्हें महरूम किया है तो इसलिए महरूम किया है, मुझे तुम्हारे ईमान पर भरोसा है, मुझे तुम्हारे अकीदे की ताकत पर भरोसा है, मुझे तुम्हारे इस्लाम के पर भरोसा है कि महरूम होकर भी तुम ईमान पर कायम रहोगे, महरूम होकर भी तुम अकीदे पर कायम रहोगे, महरूम होकर भी तुम इस्लाम का दामन नहीं छोड़ेंगे। तुम्हारे ईमान पर मुझे भरोसा था, इसलिए मैंने तुम्हें महरूम करके उन लोगों को दिया जिनको देने से इस्लाम पर कायम रहने में इस्तिकामत उनके अंदर आ सकती है और उनके और सारे रिश्तेदार इस्लाम में दाखिल हो सकते हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसार से अपनी निस्बत खास और कल्बी ताल्लुक का इजहार करते हुए फरमाया, ए अंसार के लोगों, तुमसे मेरा रिश्ता इतना मजबूत है, तुमसे मुझे इतना कल्बी और गहरा ताल्लुक है। आपने फरमाया, लौलल हिजरतु लकुंतुम रअम मिनल अंसार, अगर हिजरत की फजीलत ना होती तो मेरी भी आरजू और ख्वाहिश है कि काश मैं तुम में का एक फर्द होता और मैं भी तुम्हारी तरह से अंसारी होता, लेकिन चूंकि हिजरत की फजीलत की बात ही कुछ और है इसलिए कहा मैं वो तमन्ना नहीं कर रहा हूं, वरना अगर हिजरत की फजीलत की बात ना होती तो मेरी ख्वाहिश थी कि मैं तुम्हारे कबीले का एक फर्द होता। फिर आपने फरमाया, लौ सलक अन्नास वादिया वसलक अलंसार वादिया लसलकत वादिया अलंसार, कहा कि अंसार के लोग एक रास्ते से गुजरे, आम लोग दूसरे रास्ते से गुजरे, तो मैं चाहूंगा कि मैं भी अंसार के साथ अंसार के रास्ते में कदम बढ़ाऊं। फिर आपने जज्बाती अंदाज में कहा, आपने जज्बाती अंदाज में कहा, ऐ अंसार के लोगों बताओ, क्या तुम्हें ये बात पसंद नहीं, क्या तुम्हें ये बात मंजूर नहीं, लोग अपने घरों को बकरियां ले जाएं, वो जो माल गनीमत में आई थी, क्या तुम्हें ये बात पसंद नहीं, क्या तुम्हें ये बात मंजूर नहीं, लोग अपने घरों को बकरियां ले जाएं, लोग अपने घरों को ऊंट ले जाएं और तुम अल्लाह के नबी को अपने घर ले जाओ। अल्लाहु अकबर। फिर आपने कहा, अल्लाहुम्म अरहमिल अंसार, प्यारे नबी ने अंसार के बदलते हुए चेहरे देखे, अंसार के चेहरे पर जो तासुर था उसको पढ़ा, वो मुतासिर हो रहे हैं, उनके दिल पिघल रहे हैं, उनके दिल नर्म हो रहे हैं। आपने कहा, अल्लाहुम्म अरहमिल अंसार, अल्लाहुम्म अरहम अबनाल अंसार, अल्लाहुम्म अरहम अबना अबनाइल अंसार, ऐ अल्लाह अंसार पे तेरी रहमतों की बारिश बरसा, न सिर्फ इन पे, इनकी आने वाली नस्लों पे तेरी रहमतों की बारिश बरसा। रावी हदीस फरमाते हैं, सारा मजमा रो रहा था, सारा मजमा रो रहा था, सारे अंसारी इस खिताब को सुनकर रो रहे थे, सबकी आंखों से आंसू जारी थे और इतने आंसू बहाए कि हजरत अंसारी सहाबा रिजवानुल्लाह अली मजमईन की दाढ़ी आंसुओं से भीग गई, आंसुओं से तर हो गई, और मजलिस के इख्तिताम पे सबने एक आवाज होके कहा, रज़ीना बी रसूलिल्लाह, रज़ीना बी रसूलिल्लाह, हम सब राजी हैं अल्लाह के नबी से, हम सब खुश हैं अल्लाह के नबी के फैसले से, अल्लाह के नबी ने हमें महरूम किया है, ये महरूमी हमें मंजूर है, इसलिए कि लोग ऊंट लेकर जाएं, बकरियां लेकर जाएं, हम अल्लाह के नबी को अपने घर ले जाएं। देखो कितना बड़ा, कितना एक टेंशन का मौका था, पूरा पूरे अंसार नाराज हो गए थे, लेकिन प्यारे नबी ने अपनी हकीमाना तदबीर से, अपने जज्बाती खिताब से हालात पर कितना जल्द काबू पाया, और कैसे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हकीमाना खिताब, अपनी हकीमाना तकरीर के जरिए से उनके दिलों को मुतासिर किया, और जो अंसारी सहाबा वक्ती तौर पर नाराज हो गए थे और किस तरह प्यारे नबी ने चंद मिनटों में उन्हें खुश कर डाला और वो प्यारे नबी से इस तकसीम पे राजी हो गए, महरूम रहकर भी राजी हो गए। दूसरा मौका था गज़वे बनुल मुस्तलिक का सफर, वहां भी एक बड़ा मसला हो गया, बहुत बड़ा मसला हो गया। रास्ते में एक जगह पड़ाव किए हुए थे, पनघट के पास एक अंसारी सहाबी और एक मुहाजिर सहाबी में झगड़ा हो गया। दोनों में जब झगड़ा हुआ, अंसारी सहाबी ने अंसार को पुकारा, का या अल अंसार, ऐ अंसारियों चले आओ चले आओ, ये मुहाजिर साथी मुझ पे जुल्म कर रहा है। मुहाजिर सहाबी ने अपने साथियों को पुकारा, या अल मुहाजिरीन, ऐ मुहाजिरों चले आओ मेरी मदद के लिए। अंसारी सहाबी के साथ कुछ अंसार हो गए, मुहाजिर सहाबी के साथ कुछ मुहाजिर हो गए,
करीब था कि तलवारें नियाम से निकल आती, प्यारे नबी को फौरन इत्तला हुई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौरन तशरीफ ले गए, फौरन तशरीफ ले गए और आपने सहाबा से फरमाया दऊहा फइन्नहा मुंतिना, दऊहा फइन्नहा मुंतिना, कहा कि ये नारे छोड़ दो, ये बदबूदार नारे हैं, ये नारे छोड़ दो, ये बदबूदार नारे हैं, ये कौमियत के नारे, ये असबियत भरे नारे, इनमें बदबू है, ये नारे छोड़ दो। प्यारे नबी ने कहा मैं इसी को खत्म करने ही के लिए तो आया हूं, ये तो जमाने जाहिलियत के नारे हैं, मदद करने के लिए ये ना देखो कि कौन सही है कौन गलत है, मदद करने के लिए ये ना देखो कि कौन जालिम है कौन मजलूम है, जमाने जाहिलियत का कानून था, मदद करने के लिए देखो कि अपना कौन है, अपने की मदद करो, वो मजलूम है तो भी उसकी मदद करो, वो जालिम है तो भी उसकी मदद करो। जमाने जाहिलियत के लोग कहते थे उनसुर अखा का जालिमन व मजलूमा, हमेशा मदद अपने खानदान वाले की करो, वो जालिम है तो भी तुम भी उसके साथ मिलकर जुल्म करो, ये जमाने जाहिलियत का कानून था। प्यारे नबी ने फरमाया, कहा कि आज तुमने जो नारे लगाए, अंसारी ने कहा या लल अंसार, मुहाजिर ने कहा या लल मुहाजिरीन, कहा कि आज इन नारों में जमाने जाहिलियत की असबियतों की बदबू आ रही है, इन बदबूदार नारों को छोड़ दो, इन बदबूदार नारों को खत्म कर दो। हालांकि अंसार एक मुकद्दस लकब है, मुहाजिर एक मुकद्दस लकब है, ये वो अलकाब है जिन अलकाब के हवाले से अल्लाह ने दसियों मरतबे इनकी तारीफ की है, जिन अलकाब के हवाले से इन्हें जन्नती होने की बशारतें सुनाई गई हैं, लेकिन यही अलकाब यही अल्फाज यहां जब असबियतों के तर्जमान बन गए, असबियतों के तर्जमान बन गए, तो यही यालल अंसार का नारा बदबूदार हो गया, यालल मुहाजिरीन का नारा बदबूदार हो गया। आपने फौरन कहा कि छोड़ो ये सब। अच्छा, उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखिए दूरंदेश, अगर वहीं रहते ना, वहीं रहते तो बस तबसरे होते, गुफ्तगू होती, बात से बात फिर बढ़ सकती थी। आपने फौरन हुक्म दिया चलो यहां से सबको, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाला, वो जो पड़ाव किए हुए थे अभी बहुत देर तक रुकना था, आपने कहा चलो अब यहां से सफर जारी करते हैं, शुरू करते हैं, जो पड़ाव किए सहाबा थे सबको आपने निकाला और आगे बढ़ने लगे। और सीरत की किताबों में आता है इतना चलाया, इतना चलाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस दिन सहाबा को, और उतनी देर तक चलाया, पूरा दिन चलाते, रात का बड़ा हिस्सा चलाते रहे, चलते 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 सारे सहाबा थक गए, और उसके बाद रास्ते में पड़ाव किया तो सबको नींद आ गई, सो गए, सुबह जागे कल का मौजू सब भूल चुके थे, रात गई बात गई। देखिए प्यारे नबी का हकीमाना उसलूब किस तरह, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मसाइल जब पैदा होते थे अपनी फिरासत और बसीरत से, दूरंदेशी से, अपने हकीमाना उसलूब से, अपनी हकीमाना क़ियादत से मसाइल को कैसे खत्म कर दिया करते थे। और आपकी हिकमत बहुत नुमाया होकर नजर आती है आपके दुश्मनों के मुकाबले में, आपके बड़े दुश्मन थे, गुज़श्ता खुतबे में जैसे हमने कहा कुफार में आपके बड़े दुश्मन थे, यहूद में आपके बड़े दुश्मन थे, मुनाफिकीन में आपके बड़े दुश्मन थे, और ये कुफार मुनाफिक यहूद ये जो दुश्मन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थे, रह रह के मुख्तलिफ साजिशें करते थे। लेकिन कुर्बान जाइए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी हिकमत और दानाई से दुश्मन को हर मोड़ पे नाकाम करते थे। आमतौर पे होता क्या है, दुश्मन के मुकाबले में जब हम आते हैं जोश जज्बातियत और खासकर इंतकाम का जज्बा लेके हमारे हम डिसीजन लेते हैं और उसकी वजह से बहुत नुकसान उठाना पड़ता है। प्यारे नबी ने कहा दुश्मन की दुश्मनी का मुकाबला कभी जज्बा इंतकाम से नहीं करना चाहिए, दुश्मन की दुश्मनी का मुकाबला अदावत से नहीं करना चाहिए। कहा दुश्मन को जेर करना हो, दुश्मन को शिकस्त देना हो, दुश्मन को पशेमान करना हो, दुश्मन को नादिम करना हो, तो अब दुश्मनों की दुश्मनी का मुकाबला हिकमत से करो। तुम्हारा दुश्मन चार हो जाएगा, बेबस हो जाएगा, मजबूर हो जाए। आपने कैसे मुकाबला किया, देखिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दुश्मनों की दुश्मनी को कमजोर करने के लिए कैसा हकीमाना उसलूब इख्तियार किया। आपके दुश्मनों की बाज बच्चियां मुसलमान हो गई थी, आपके बाज बड़े बड़े जानी दुश्मनों की बेटियों को अल्लाह ने हिदायत दे दी थी, मुसलमान हो गई थी। प्यारे नबी ने यह किया कि आप अपने दुश्मनों की बच्चियों को अपने इस्लाम लाने के बाद फौरन अपनी ज़ौजियत में लिया, शादी की उनसे, उम्मुल मोमिनीन बनाया उन्हें। चुनांचे आप देखेंगे
प्यारे नबी की तीन बीवियां ऐसी हैं जो आपके तीन बड़े दुश्मनों की बेटियां हैं, उम्मे हबीबा रजी अल्लाह वान्हा या अबू सुफियान की बेटी हैं। आपको मालूम है इस्लाम लाने से कबल हजरत अबू सुफियान आपके बड़े दुश्मन थे। उम्मे हबीबा रजी अल्लाह वान्हा अबू सुफियान की बेटी, हजरत सफिया रजी अल्लाह वान्हा यहूदी दुश्मन यहूदी सरदार हुयई बिन अख्तब की बेटी, हजरत जुवैरिया रजी अल्लाह वान्हा आपका दुश्मन जो हारिस था बनुल मुस्तलिक का सरदार था उसकी बेटी। आपने अपने तीन बड़े दुश्मनों की बेटियों को अपने निकाह में लिया, अपनी ज़ौजियत में ली, कहा कि अब दुश्मनी करके दिखाओ, अब साजिशें करके दिखाओ। प्यारे नबी की ज़ौजियत में जैसे ही उनकी बेटियां आ गईं, वहां से उनकी साजिशें पूरी बंद हो गईं, कम हो गईं, खत्म हो गईं। इसलिए कि अरबों के नजदीक दामाद के खिलाफ सोचना, दामाद के खिलाफ जाना, दामाद के खिलाफ साजिशें करना एक बड़ी मायूब बात थी अरबों के नजदीक। जिस दिन से प्यारे नबी ने इनकी बेटियों से निकाह किया उस दिन से उनकी दुश्मनी कमजोर हो गई, फीकी पड़ गई। आप देखेंगे शादी के बाद, इनकी बेटियों की शादी के बाद उन्होंने प्यारे नबी के खिलाफ साजिशें की हो इसके सबूत बहुत कम मिलते हैं, बल्कि हादिस से तो यहां तक पता चलता है बेटियां जब प्यारे नबी के हवाला अक्द में आ गई, प्यारे नबी की ज़ौजियत में आ गई, तो ये लोग प्यारे नबी के दुश्मन रहते हुए भी प्यारे नबी के घर आने पर मजबूर होते थे, दुश्मन रहते हुए प्यारे नबी के घर आने पे मजबूर होते कि वो नबी के, ठीक है हमने उनकी नबूवत को माना नहीं पर अब वो दामाद हो गए, हम खुसर हो गए, हमारी बेटी उनके घर है, दुश्मन रहते हुए घर जाते थे। आपने वो मशहूर वाकया सुना जब उम्मे हबीबा रजी अल्लाह वाना के घर अबू सुफियान गए, उम्मे हबीबा ने जब वो बिस्तर पे बैठने के लिए, प्यारे नबी के बिस्तर पे बैठने के लिए बाप अबू सुफियान गए, उम्मे हबीबा आगे बढ़ी और बिस्तर को हटा दिया। अबू सुफियान ने कहा बेटा तुमने इस बिस्तर को क्यों हटाया है, नहीं मालूम इस बिस्तर को मेरे लायक नहीं समझा है या मुझे इस बिस्तर के लायक नहीं समझा है। उम्मे हबीबा ने कहा अब्बा जान आप मेरे बाप हैं सही, ये अल्लाह के नबी का बिस्तर है, आप अल्लाह के नबी के दुश्मन रहते हुए अल्लाह के नबी के बिस्तर पे बैठ नहीं सकते हैं, इसलिए मैंने हटाया है। अबू सुफियान सहम कर रह गए, कहने लगे लकद असाब की बाद शर्रुनिया बिनती, कहा कि बेटी बहुत बदल गई हो, बहुत बदल गई हो। अल्लाह अकबर, क्या कर सकते थे वो? ये प्यारे नबी की हिकमत थी, आपकी दानाई थी, आपकी मिसाली क़यादत थी। ये तो चंद नमूने, आप अहादीस कुतुब अहादीस पढ़िए और कुतुब सीरत पढ़िए, अल्लाह अकबर कितने मसले आते थे, कितनी उलझने आती थी। कभी दो कबीलों के दरमियान मसले, कभी दो अफराद के दरमियान मसले, कभी मियां बीवी का मसला, कभी किसी के दरमियान माली मसला, चुटकियों में मसाइल हल होते थे। बुखारी शरीफ की रिवायत है अब्दुल्ला बिन अबी हजरत रजी अल्लाह ने काब बिन मालिक रजी अल्लाह से कर्ज लिया था। काब बिन मालिक रजी अल्लाह ने एक मरतबे मस्जिद नबवी में अपने कर्ज का मुतालबा उनसे करने लगे, लगता है वक्त खत्म हो गया था, वो नहीं दे पाए थे, दोनों में तूतू मैमै हुई, तकरार हुई, आवाज बहुत बुलंद हो गई मस्जिद नबवी में। प्यारे नबी फौरन अपने हुजरे से तशरीफ लाए, देखा दोनों लड़ रहे झगड़ रहे, कहा माजरा क्या है? काब बिन मालिक ने कहा कि अल्लाह के नबी इब्ने अबी हजरत ने मुझसे कर्ज लिया है और अभी तक अदा नहीं किए हैं। प्यारे नबी ने अब्दुल्ला बिन अबी हजरत से सारी तफसीलात मालूम की, पता चला कि उनके पास फिलहाल देने के लिए उतना पैसा नहीं है। प्यारे नबी ने मसले को फौरन हल किया, कहा कि काब ऐसा करो आधा कर्ज माफ करो, आधा कर्ज माफ कर दो, मेरी सिफारिश है। प्यारे नबी की सिफारिश पे काब बिन मालिक ने कहा अल्लाह के नबी आधा कर्ज माफ है, समान व तौतन, आधा कर्ज आपके हुक्म पर माफ है। आपने अब्दुल्ला बिन अबी हजरत से कहा अब्दुल्ला उठो आधा माफ हो गया और जो बाकी आधा अभी अदा करो, फौरन अदा करो, और फौरन हजरत अब्दुल्ला ने अदा कर डाला, मसला ही खत्म। हजरत ये गुफ्तगू करने की जरूरत क्यों पेश आई? कहना यह है आज सीरत को हम पढ़ते हैं, हाँ बस अकीदत के जाविये से पढ़ते हैं, सीरत को हम सुनते सुनाते हैं बस अकीदत की खातिर सुनते सुनाते हैं। याद रखिए सीरत नबवी हयात तैयबा ये प्रैक्टिकल जिंदगी है, प्रैक्टिकल लाइफ है, ये सिर्फ जज्बाती तकरीरें करने के लिए नहीं और रबीउल अव्वल में तकरीरें करके सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह और नारे रिसालत लगाने के लिए नहीं सीरत,
ये प्रैक्टिकल लाइफ है, ये प्रैक्टिकल जिंदगी है। आप सच्चे उम्मती हम और आप उस वक्त तक नहीं बन सकते, सच्चे मुसलमान उस वक्त तक आप हम और आप नहीं बन सकते जब तक के प्रैक्टिकल तौर पर प्यारे नबी को नमूना ना बना ले। प्यारे नबी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान ने उसवा कहा, लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाह उसवा, रसूलुल्लाह में तुम्हारे लिए बेहतरीन उसवा, रसूलुल्लाह तुम्हारे लिए नमूना है, प्यारे नबी तुम्हारे लिए आइडियल है। आइडियल किसे कहते हैं? जिसे देखकर हम अपनी जिंदगी बनाते हो, जिसे देखकर हम शबो रोज को बदलते हो, उसकी तरह जिंदगी गुजारने की कोशिश करते हो, जिसे देखकर हम अपनी अमली जिंदगी में तब्दीली लाते हो, जिसे देखकर हम खुद को निखारते हो, जिसे देखकर हम खुद को संवारते हो, उसको आइडियल कहते हैं। ये सिर्फ नाते लिखने के लिए नहीं है सीरत, ये जज्बाती तकरीरें करने के लिए नहीं है सीरत, ये सिर्फ रबीउल अव्वल में सीरत के गुण गाने के लिए नहीं है सीरत, ये प्रैक्टिकल लाइफ है, ये प्रैक्टिकल जिंदगी है। जरूरत है प्यारे नबी की हयात तैयबा को अब कि प्यारे नबी की हयात तैयबा के एक एक अमल को, एक एक कौल को अपनी जिंदगी में नाफिज करने की। आज जबानी दावों की कोई कमी नहीं, जबानी दावे तो बहुत हैं, बहुत हैं, बहुत हैं, आज अमली सबूत देने की जरूरत है, अमली सबूत देने की जरूरत है। अगर आप अमल से बताओगे जबानी दावों की जरूरत नहीं रहेगी, आपके शबरोज बताएंगे वाकई ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती है, आपका ईमानदारी पे मबनी बिजनेस बताएगा वाकई ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती है, आपके अंदर पाया जाने वाला जज्बे रहमत बताएगा ये वाकई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती है। ये मौजूदा हमारा जो इमेज है, गुंडागर्दी का जो कल्चर है, रोबदारी का जो कल्चर है, जिहालत का जो कल्चर है, लाइल्मी का जो कल्चर है, इस कल्चर पर कायम रहते हुए प्यारे नबी की मोहब्बत के दावे, ये प्यारे नबी को बदनाम करने वाले दावे हैं। गुंडागर्दी करें और प्यारे नबी से मोहब्बत के दावे करें, रोबदारी करें प्यारे नबी से मोहब्बत के दावे करें, जिहालत का सबूत दें प्यारे नबी से मोहब्बत के दावे करें, अरे इससे तो हमारे नबी बदनाम होंगे। इसलिए शराफत, मुरुवत, अखलाक, रहमत, फजल, फजीलत, करम, खूबियां पैदा करो। प्यारे नबी की हयात तैयबा जो दर्स हमें देती है, जो सबक हमें देती है, उन असबाक को अपनी जिंदगी में नाफिज करो। ये सीरत मोहम्मदी को अपनाने का अव्वलीन तकाजा है। हमारे दरमियान कितनी उलझने हैं, कितनी मुश्किलात हैं, कितने इख्तलाफात हैं, कितने मसले हैं, प्यारे नबी को नमूना बनाओ। और जिस हिकमत और दानाई के साथ प्यारे नबी मसाइल को हल करते थे, इख्तलाफात को खत्म करते थे, उसी हिकमत और दानाई को अपनाकर अपने मसाइल को खत्म करो, अपनी उलझनों को खत्म करो और पुरसुकून जिंदगी गुजारो, इत्मीनान वाली जिंदगी गुजारो और मोमिनाना जिंदगी गुजारो। दुआ है रब्बुल इज्जत से कि परवरदिगार आलम मुझ कहने वाले को और आप सभी सुनने वालों को अल्लाह रब्बुल इज्जत सही मानों में मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। जिंदगी में हर कदम आपको आइडियल, नमूना और उसवा बनाकर जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। हज़रात ऐलान पर मैं अपनी गुफ्तगू ख़त्म कर रहा हूँ। डायलिसिस के मरीजों का तावन, आज जो चंदा आप देंगे वो डायलिसिस के मरीजों को जाएगा और इन दिनों लॉकडाउन की वजह से काफ़ी दुश्वारियाँ हैं, मरीज आपके तावन के शिद्दत से मुंतज़िर हैं। हम आपसे आजिज़ाना इल्तिमास करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा तावन करते हुए जाएँ ताकि डायलिसिस के इन मरीज और बीमार भाइयों के मसाइल हल हो सकें। रब्बुल इज़्ज़त आपके सदक़ात व खैरात को कबूल फरमाए। आमीन। बारकल्लाह बारकल्लाह लना व लकुम फिल क़ुरआन फिल القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم